पे सर कप सिरप का एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं, प्रचार कर रहे हैं, बांट रहे हैं कप सिरप। काका जी हाँ दाखवा एक मिनिट हो हो काका जी तुम्ही असं दाखवा ना सर सरस बस ठीक आहे. नाव समोर घ्या, नाव समोर घ्या. हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो द अननोन पाथ में आप सभी का स्वागत है। तो जैसा कि देख सकते हैं नहा धो के निकल चुके हैं मार्केट की ओर और आज का मौसम बहुत ही खतरनाक है। आपको दिखाते हैं, ये पूरा बादल छाए हुए हैं, ये चारों तरफ बादल छाए हुए हैं। मौसम है ज़बरदस्त, मार्केट करने में आएगी मज़ा। चलिए आज जैकेट भी पहन लिया, चलिए निकलते हैं। अपनी गाड़ी खड़ी हुई है और यहाँ पे सर कप सिरप का एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं, प्रचार कर रहे हैं, बांट रहे हैं कप सिरप का पाउच। बढ़िया बांट रहे हैं। हाँ काय हे कप सायरप आहे, जसं गिली खासी सुकी खासी होती ना आपला, त्याला पिऊन घ्यायचं सायरप, अर्धा तास पाणी नाही प्यायचं. हा आयुर्वेदिकला बनलेलं आहे, काही साईड इफेक्ट नाही, काही नाही, काही म्हणजे अशीच प्यायची का पाण्यामध्ये टाकून नाही ना, पाण्यामध्ये टाकून नाही, पाणी तर अशी प्यायचं, प्यायची त्याच्यावरती पाणी पण नाही प्यायचं, पाणी पण नाही प्यायचं. नाही अर्धा तास पिऊनच पाहिजे. त्या पिलो सेल्फी काढली त्याच्यानंतर लहान पोरासोबत मोठ्यापर्यंत आहे. हो लहान पोराला पूर्ण पोहोचत आहे. हा लहान 5 वर्षाचा कारण डब्बा तिथून पाठ हे इन्व्हेटर काय बनवले हाँ तुम ऐसे खड़े रहो, आ जाएगी सबकी, आ जाएगी सब। एक दूध से लेना से हाँ दूध आणि कसा पाण्यात टाकून नाही, पाण्यात नाही, बिना पाण्यात असं प्यायचं आणि अर्धा तास पाणी नाही द्यायचं. ह्या पूर्ण एकत्र घ्या. पूर्ण एक पाऊच आहे ना, हा पाऊच आहे. एक सर्व थोडंसं लागून झालेलं एक फोटो द्यायचा, एक फोटो आहे त्या दुकान. बाबा असं पकडून बघा. हाँ इधर से आगे से ले लो ना. आगे ऐसे खड़े. हाँ हाँ ठीक है, हाँ, तुम भी आ जाओ, तुम भी आगे खड़े हो. नहीं ना, मैं भी निकालता ना. काकाजी हाँ दाखवा दाखवा एक. एक मिनिट हा. हो हो काकाजी तुम्ही असं दाखवा ना सरस सरस असं दाखवा. हा. बस ठीक आहे. नाव समोर घ्या, नाव समोर घ्या. बस एक हात पकडा आणि सोडा. तो फाइनली यहाँ रुके हुए थे खाना खाने के लिए और 12-1 बज गया है और भूख भी बहुत तेज लगी है. तो चलिए खाना खा लेते हैं. और मार्केट अभी 2 गांव हुए हैं, अभी 4 गांव और करने हैं. चलिए, और जैसा कि देख सकते हैं ये मेन रोड है और ये अपनी गाड़ी खड़ी है और ये रेस्टोरेंट है हिमांशु ढाबा बिरयानी. अपने नाम पे ढाबा है, मतलब हिमांशु भाई का भी नाम है, इसका ढाबा है. मेरा नाम हिमांशु आपको पता है. चलिए खाना खाते हैं ढाबा पे. ये भाई साहब पूरा ढाबा. एक मस्जिद दिखाऊँ, तारक मेहता चल रहा है. बिना दूध के घर जाऊंगा तो बापू जी मेरी हालत नशी जैसी कर देंगे. तारक मेहता का उल्टा चल रहा है. मेरे ट्यूशन क्लासेस शुरू हो रहे हैं तो हमेशा की तरह आपकी दुखी बनाए रखें. गणपति बप्पा. तो फाइनली हो गई है शाम, मार्केट सारे गांव ख़त्म हो गए हैं. तब चलते हैं लोकेशन पे और चलिए निकलते हैं यहाँ से. तो फाइनली पीछे जैसा देख सकते हैं गाड़ी खड़ी है और आ गए अपनी लोकेशन पे. तो वहाँ से निकल के रोड तरफ आ गए थे कि हाँ कुछ खाने पीने का मिल जाए. ये चौराहा मिला है और इधर है दूध की दुकान इमरती रबड़ी. चलिए इमरती रबड़ी लेते हैं. तो फाइनली इमरती रबड़ी खा लिया है और 60 रुपये पाव थी, तो आधा पाव 30 रुपये की इमरती लिया है, जिसमें 3 पीस चढ़ी हैं और रबड़ी 1 कटोरी. और 60 रुपये में दोनों चीज़ मिल गए थे. तो चलिए खा चुके हैं, निकलते हैं अब गाड़ी पे, थोड़ा आराम करते हैं. चलिए तो करते हैं इस ब्लॉग को एंड, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में. अब जा रहे हैं सोने, सुबह जल्दी उठना है. चलिए करते हैं इस ब्लॉग को एंड.
मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। वीडियो अच्छी लगी लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।